तो हेलो मेरे दोस्तों, आप सबके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी लेके आए हैं। हम ताज मोबाइल सेंटर पे स्कीम लेके आए हैं जबरदस्त वाली। अभी आप हमारी कलेक्शन देखिए हमने कलेक्शन लगाई है कुछ फ्रिज में। बहुत अच्छे अच्छे फ्रिजरेटर आपको मिल रहे हैं यहाँ पे। हमारे पास एक से एक अच्छी वॉशिंग मशीन है, हमारे पास चिमनियां हैं बहुत अच्छे अच्छे, और भी एसी आपको चाहिए या इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम कुछ भी, जैसे कि मिक्सर ग्राइंडर, आपको जूसर वगैरह कुछ चाहिए तो सभी चीजें अवेलेबल है ताज मोबाइल सेंटर पे। बहुत अच्छी स्कीम पे हम आपको करा रहे हैं, तो सभी भाई आ जाओ। कलेक्शन देखिए, आप कलेक्शन देखिए कितनी जबरदस्त रेटों में हमने कलेक्शन किया, बहुत कम अमाउंट रेट पे 0% फाइनेंस की स्कीम। भाई आग लगा दी मार्केट में, सभी भाई आ जाओ। स्कीम इतनी अच्छी देने वाले हैं ताज मोबाइल सेंटर पे, आपको मतलब कहीं नहीं मिलेगी भाई, सोचने को नहीं मिलेगी। एक बार विजिट करें ताज मोबाइल सेंटर, कृष्णा विहार फेज 2, 40 फीट रोड पे।